नमस्कार दोस्तों, टेक श्रेयांश में आप सभी को फिर से स्वागत है। दोस्तों, वीडियो चालू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो जरूर से लाइक करें। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें और नोटिफिकेशन को ऑल में सिलेक्ट करके रखें ताकि नया वीडियो अपलोड करते ही आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच सके।